क्या आप भी परेशान हैं अपनी गाड़ी के सेंटर लॉक से? क्या आप भी परेशान हैं इसके अलार्म से? क्या आप भी परेशान हैं इसके अलार्म से बजते हुए इतने ज़्यादा इरिटेट करते हुए साउंड से? तो अपनी वीडियो इसी टॉपिक पे है कि कार का साउंड अगर अचानक से रात बेरात, दिन में, सुबह, दोपहर, शाम, यानी हर 10 मिनट 15 सेकंड में अगर वो बजने लग जाता है तो वो कितना ज़्यादा हमें परेशान करता है। और चलो हमारी तो गाड़ी है, हम तो एक बार के लिए सोच भी लेते हैं कि परेशान कर रहा है, बट जो आसपास रहने वाले लोग हैं, जो इस गाड़ी के आसपास जिनके मकान हैं, ऊपर नीचे जो लोग रहते हैं, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, जब वो परेशान होते हैं तो गालियाँ तो खैर देते ही हैं। मुँह पे तो अगर कोई नहीं देता, पीठ पीछे गालियाँ तो खैर देते ही हैं, लेकिन परेशान भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। रात में कभी भी किसी की भी नींद खुल जाती है। तो इसी चीज़ का सॉल्यूशन आज हम लोग करने वाले हैं। मैंने बुलाया है अपने लिए एक टेक्नीशियन जो हमारे सेंटर लॉक के साउंड को, सेंटर लॉक को ठीक करेगा। मेरे पास है सिलेरियो VXI। वैसे तो इसमें 3 वेरिएंट आते हैं, LXI, VXI और ZXI। ZXI में थोड़े से फंक्शन वगैरह कुछ ज़्यादा ही होते हैं, बट मेरे पास है ये VXI। और इसका इशू पिछले 15-20 दिनों से इतना ज़्यादा हो रहा था कि अगर हम इसे इस प्लेन रास्ते पे, मतलब समतल रास्ते पे खड़ा कर दें तो ये अलार्म बजता नहीं था इसका। और जैसे ही मैं इसे टेपर पे खड़ा कर देता, यानी थोड़ी सी टेढ़ी होती थी गाड़ी, तो ये कभी भी बज जाती थी। सुबह भी, दोपहर भी, रात को भी। खासकर रात को तो ज़्यादा परेशान करती थी। रात को यहाँ ग्राउंड फ्लोर पर रहने वाले लोग, यहाँ पर ये जो सामने खिड़की है, इनकी खिड़की खुली रहती है गर्मी की वजह से, बस ये लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते थे। और ख़ासकर ये मकान में, जो यहाँ मकान वगैरह यहाँ लगा रखा है लोगों ने, ये लोग ज़्यादा से ज़्यादा परेशान थे इसी चीज़। बट पिछले 15-20 दिनों से मुझे किसी ने बोला तो नहीं कि भाई तुम्हारी गाड़ी का साउंड इतना ज़्यादा हो रहा है। मुझे भी खुद बड़ा अजीब लग रहा था कि यार मैं अपनी गाड़ी के साउंड को ठीक कराने के लिए टाइम नहीं दे पा रहा हूँ, क्योंकि गाड़ी किसी भी इंसान से, एकदम किसी भी नए मैकेनिक से ठीक नहीं करवा सकते हैं। एक प्रोफेशनल इंसान से ही कराने का बेनिफिट होता है इन कामों को, क्योंकि अनाड़ी बंदा तो कहीं के कहीं तारों को काट जाएगा, वो तो ढूंढेगा, सारी चीज़ें होंगी। लेकिन ये प्रोफेशनल जो मैंने बुलाया है, ये उस हिसाब से काम करेगा, पॉइंट टू पॉइंट, कि हाँ कौन सी चीज़ कहाँ ख़राब है, मुझे क्या जोड़नी है और क्या लगानी है। तो उनके आने का करते हैं इंतज़ार और देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या नज़र आती है और इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी। शॉर्ट आउट में क्या निकलता है, 5 से 7 मिनट बाद वो मेरे पास यहीं पर होंगे और उनसे पूछते हैं, उनसे बात करते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या होगा और इसमें ख़राबी क्या निकलेगी या क्या निकली है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। टॉपिक आज का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम्स आती है, लेकिन उसका सॉल्यूशन कहाँ मिलेगा, उसका सॉल्यूशन कैसे होगा, बस ये लोगों को नहीं पता। मेरी गाड़ी में जो प्रॉब्लम थी वो मैंने यूट्यूब के कई वीडियोस पर देखी, बट जो सॉल्यूशन निकलना था वो सॉल्यूशन था ही नहीं। उल्टा सीधा कोई ओडोमीटर से कोई सेटिंग करके दिखा रहा है, कोई कहीं से सेटिंग करके दिखा रहा है, लेकिन जो मेन मुद्दा था वो कहीं से कहीं तक किसी ने भी वीडियो में दिखा ही नहीं रखा था। मैंने कई सारी वीडियो देखी, कई लोगों की वीडियो देखी, लेकिन सब इस तरीके से फेक वीडियो बना देते हैं। कुछ इसी तरीके का था, कुछ उसमें मज़ा आया ही नहीं, कुछ सॉल्यूशन दिखाई नहीं दिया। जब मुझे सारा सॉल्यूशन दिखाई नहीं दिया तो मैंने बुलाया टेक्नीशियन। तो हमने बुलाए हुए हैं अपने कार के सेंटर लॉक के टेक्नीशियन, और ताहिर भाई इनका नाम है। और जिस फॉल्ट का प्रॉब्लम था, जो अभी तक मैं समझ रहा था, या मेरी फ़ोन पे ताहिर भाई से बात हुई थी, तो उन्होंने यही बताया था कि भाई सेंसर का इशू हो सकता है। बट यहाँ आके जैसे ही इन्होंने चेक किया तो यहाँ पता चला कि ये तो वायरिंग का इशू है, और वायरिंग भी कंपनी वालों ने पूरी कंप्लीट करके नहीं दी। बस आगे के फ्रंट के 2 डोर कर रखे हैं और बाकी के पीछे के एक सेंसर का कर रखा है। अच्छा, चारों का नहीं हो रखा, डिक्की का भी नहीं हो रखा और 3 डोर का नहीं हो रखा। अच्छा, 3 डोर का नहीं हो रखा, डिक्की का भी नहीं हो रखा, बस एक करके दे दिया है कंपनी वालों ने। बस इस एक सेंटर को मैच करके दे दिया है। बाकी तीनों दरवाजे जैसे इन्होंने बताया नहीं कर रखे और डिक्की नहीं कर रखी। इन केस रात बेरात या कहीं खाली जगह पे अगर कोई गाड़ी खोल भी लेता है तो ना तो इसका सायरन बजेगा, ना ही कुछ और होगा, ना ही कोई बीप होगी इसकी। तो ताहिर भाई ने हमें आके ये चीज़ बताई है, और ताहिर भाई ने यहाँ से आके फ्रंट की वायरिंग खोली है, बस वो चेक कर रहे हैं, तो पता चलता है कि कहाँ से कहाँ इशू आएगा। ये यहाँ इन्होंने वायर खोल ली है, ये पूरा हिस्सा यहाँ से यहाँ तक इन्होंने खोल लिया है।
तारें इतनी ज़्यादा हैं और इतनी कलरफुल तारें हैं कि एक नॉर्मल आदमी तो पहचान ही नहीं पाएगा कि कौन सी तार किस चीज़ की है। बट टेक्नीशियन को ही पता होता है कि हाँ कौन सी तार कहाँ जॉइंट है और किस तार को कहाँ जॉइंट करना है। इतनी सारी तारें इसमें दी हुई हैं। तो चेक कर रहे हैं इस चीज़ को। ये चीज़ तो कंफर्म हो गई कि ये जो इशू है ये वायरिंग का है और कहीं से कहीं तक भी, मतलब तीनों डोरों में और साथ में डिक्की के साथ इन्होंने कोई से कोई कनेक्शन तक दे ही नहीं रखा। कंपनी इतनी ज़्यादा मिसबिहेव करती है, हमें तो अब तक ये पता ही नहीं था कि हाँ इसमें ये इशू चल रहा है। ये तो 15-20 दिनों से जब ये इशू होने लगा कि सेंट्रल लॉक की सायरिंग ऑटोमेटिक चलने लगी, दबने लगी, साउंड करने लगी, तब मैंने ताहिर भाई से ज़िक्र किया, इनसे बात की, तो ये आज टाइम निकाल कर हमारे पास पहुँचे। तो ताहिर भाई ये बहुत सारी गाड़ियों में ऐसी चीज़ें होती हैं, सिर्फ हमारी में ही निकला है? ये कई जो शोरूम पर लगे काम करते हैं ना, हाँ, बस जल्दीबाजी के चक्कर में वो निकल जाते हैं, कनेक्शन नहीं करते। मतलब एक कनेक्शन निपटा दिया, हो गया काम, और दिखा दिया कि आपकी कनेक्शन हो गई, और सेंटर लॉक का साउंड वगैरह चेक करा देते हैं। जो एक्टिवेट हो जाएगा। हाँ, ये सब चीज़ें नहीं करते। बस ये इतना है कि बस काम करके दिखा देते हैं लोग। तो मतलब ऐसा कई गाड़ियों में आपको काम करना पड़ता होगा, दिखाई देता है, देखने के लिए मिलता है। ठीक। अच्छा, इसी की वजह से गाड़ियों में चोरियाँ भी होती हैं। हाँ खैर, ये तो चीज़ें हैं ही हैं। ये वाला डोर उसने ओपन नहीं करा। हाँ, ये वाला पीछे वाला करा। हाँ, शीशा तोड़ के हाँ, दो डोर ओपन किया। हाँ, वो साउंड नहीं देगी, घुस जाता है गाड़ी में, पूरी चीज़ निकल जाती है, सिस्टम वगैरह हो गया जैसे। हाँ, कुछ भी हो गया, मतलब हमें पता नहीं चलेगा घर में, घर के नीचे गाड़ी खड़ी होने के बावजूद भी। क्योंकि अगर एंटी थेफ्ट अलार्म अगर कुछ करेगा ही नहीं तो फिर फ़ायदा क्या ऐसे अलार्म को लगाने का। तो ये कनेक्शन अलग से जोड़े जा रहे हैं तारों को लेकर, या छूटे पड़े थे? नहीं, अलग से जोड़े जा रहे हैं। अलग से जोड़े जा रहे हैं। हाँ, ना तो सिर्फ एक डोर में दे रखा है ये। अच्छा, बस यही वाला। हाँ, इसको मैं हटा दूँ, इसको आप हटा दोगे? ऐसे मैंने कर दिए सारे। ठीक। अभी और देख लेता हूँ। इसके अंदर भी वायरिंग होती होगी? इग्निशन की देखते हो। अच्छा, इग्निशन की वायरिंग है। मैं तो आवाज़ के चक्कर में इसको इग्निशन से भी काफ़ी करने की कोशिश की, मैंने कहा आवाज़ भी कम नहीं हो रही। हो जाएगा सब ठीक। ये वायर कटी हुई है? लगा ही नहीं रखा। अच्छा, लगा ही नहीं रखी। ये किस चीज़ की है? आपको कह रहा हूँ ना, वो इग्निशन ऑन करके जब हम ब्रेक दबाते हैं, हाँ, तो गाड़ी लॉक होनी चाहिए, ऑटो लॉक। अच्छा, इस तरह से। अच्छा अच्छा, हाँ, इससे तो हो जाती है। नहीं, उससे नहीं, ये हाँ, जैसे हम ब्रेक दबाएंगे ना, हाँ, ऐसा लॉक होगी ब्रेक दबाते ही। अच्छा, ब्रेक दबाते ऐसे लोग हो जाएंगे। हम गाड़ी आप ऑफ करेंगे, हाँ, तो अनलॉक हो जाएगी। इस तरीके से। मतलब ये कनेक्शन अभी ये होगा? फंक्शन भी नहीं होगा, ये भी कर देते हैं। ओके, मतलब यहाँ पर भी इन्होंने लापरवाही दिखाई है। हमारी गाड़ी में इतनी सारी प्रॉब्लम्स थी जो अभी तक मुझे पता ही नहीं थी। मैं काफ़ी टाइम से गाड़ी को चला रहा हूँ, बट ये मुझे पता ही नहीं था कि सेंटर लॉक पूरी तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। इसकी जो मेन प्रॉब्लम थी वो ये थी कि जो सेंटर लॉक का सायरन था ना, वो कभी भी बज जाता था, दिन में, रात में, सुबह, दोपहर, कंटिन्यू 5 मिनट में बाद, 7 मिनट बाद, या कभी पूरे दिन बजता ही नहीं, या कभी 1 घंटे में बजता था, कभी 1.5 घंटे में बजता था। इस तरीके से इसने परेशान कर रखा था। बट ताहिर भाई आए और ताहिर भाई ने मुझे बताया कि इस तरीके से इसमें तो सिर्फ एक ही कनेक्शन हो रखा है, 4 कनेक्शन तो हुए ही नहीं है। और 5वां कनेक्शन भी निकला। 5वां कनेक्शन ये था कि जैसे ही मैं गाड़ी स्टार्ट करके ब्रेक दबाता हूँ तो ऑटोमेटिकली सारे लॉक लग जाते हैं, बट वो भी काम नहीं था। उसके नीचे ढक्कन खोल के देखा तो उसमें निकला कि वो वायर भी उन्होंने नहीं कर रखी थी। तो कंपनी कुल मिला के पैसा तो पूरा ले लेती है, लेकिन काम करके वो बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो यहाँ से ताहिर भाई जोड़ेंगे अलग से और कनेक्शन, क्योंकि तार ऊपर की तरफ काफ़ी छोटा है, और इसमें तार को एक्सटेंड करेंगे। जैसे कि इन्होंने सेम कलर का, ऑरेंज कलर का ही तार लिया है, और ये इसको कनेक्शन कर रहे हैं। ये कनेक्शन चाबी ऑन करके जो लॉक होता है वो कनेक्शन है? हाँ जी। अच्छा, मतलब इस हिसाब से देखा जाए तो जो हमारे सेंसर है वो ठीक है सारे, बस वायरिंग ही नहीं हो रही। वायरिंग ही नहीं हो रही। अच्छा, ब्रेक वायर।
अच्छा ये ब्रेक वायर है। ब्रेक दबा रहे हैं, सप्लाई जा रही है। हाँ हाँ हाँ। ये ब्रेक वाली में जाएगी वायर ये। अच्छा ये वाली ब्रेक में जाएगी, मतलब इस तरीके से पहचान हो गई इसकी कि ये ब्रेक की है। हाँ जी। अच्छा बाकी वैसे तो हमें कलर कोड पता ही है सारा, बाकी अगर इसको नहीं पता होता हाँ तो वो ऐसे पहचान से चेक कर सकते हैं। हाँ। तो यहाँ ताहिर भाई ने कर दी है अपनी पूरी वायरिंग, पूरी हो गई है। पूरी वायरिंग करके यहाँ पे पूरी टेपिंग कर दी है। जो भी वायरिंग की कमियाँ थी वो सारे कनेक्शन भाई ने कर दिए। ये वापस अपने अंदर में अब ये नीला वाला कनेक्शन हटेगा। तो इसकी जगह कुछ और भी होगा? नहीं, वहाँ से हमने कर दिया ना, बस वहीं से कर दिया डायरेक्ट। अच्छा अच्छा। तो कलर कोड नहीं पता होता वो क्या करते हैं, उसी टेप वाला के इसमें जोड़ देते हैं बस बस यही तो काम का फ़र्क होता है। यहाँ पे जो भी जॉइंट खोले थे वो लगा दिए। अच्छा इस वक्त गाड़ी बंद है, बंद हो गई। अब एक बार चालू करके देखते हैं। ये इग्निशन लगाया, इग्निशन लगाया, ऑटोमीटर चालू हो गया, गाड़ी स्टार्ट हो गई। गाड़ी स्टार्ट हो गई। हाँ गाड़ी स्टार्ट होने के बाद हम ये ब्रेक दबाएंगे। हाँ ब्रेक प्रेस करते ही ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी गाड़ी, मतलब लॉक हो गए। लॉक हो। ठीक, ये फंक्शन नहीं था इसके, ठीक है। तो वायर के कनेक्शन नहीं कर रहे थे। अब जैसे ही हम इसकी चाबी निकालेंगे गाड़ी ओपन हो गई, और गाड़ी ओपन हो गई। अच्छा हाँ ये चीज़ पहले नहीं थी, पहले नहीं। मैं चला रहा था। हाँ जब गाड़ी को हम बैक साइड की तरफ पुश करते हैं, गाड़ी को हम बैक करते हैं, तो उस वक्त में सायरन बजता है बहुत ज़्यादा। और रात बेरात जब अगर हम कभी आते हैं और हमें गाड़ी को गली या कहीं पे भी पार्क करना होता है तो बहुत ज़्यादा शोर मचाती है। तो यहाँ पे ताहिर भाई उसी का सॉल्यूशन कर रहे हैं। क्या इसमें वायरिंग कटेगी, क्या होगा? हाँ जी, वायरिंग कटेगी, ग्रीन वायर। अच्छा ग्रीन वायर को काट देंगे। हाँ जी, बस ये वायर को हटा के उसको टेपिंग कर देंगे। उसकी टेपिंग कर देंगे तो साउंड बंद हो जाएगा। बस खाली बैक का नहीं बजेगा, बाकी सारे बजेंगे। हाँ जी, बाकी सारे फीचर खेलेंगे, बाकी सारी चीज़ें होंगी। ठीक है। अच्छा 2 स्क्रू होते हैं, लग जाते हैं। हाँ। अच्छा अब आपको चेक कराएंगे इसके। तो गाड़ी का हमारा हो चुका है मेन काम, जिसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, जो सायरन का इशू था। बैक सायरन हमने बेसिकली कटवा दिया है, और जो साउंड रात बेरात बहुत ज़्यादा परेशान करता था वो हमने कटवा दिया। बाकी जो भी हम लॉक लगाएंगे, और इसमें हम चारों डोर, दोनों पीछे के, दोनों आगे के, और इस साथ में पीछे डिक्की का, ये साथ के साथ साउंड करेंगे। जैसे भी हम लॉक करेंगे, अनलॉक करेंगे, ये साथ में साउंड करेंगे। दोनों दरवाजे हमारे चेक हो गए, दोनों पे साउंड आया है। अब ये तीसरा भी चेक होगा, चौथा भी चेक होगा, डिक्की भी करेंगे और डिग्गी भी चेक करेंगे। यानी चारों पांचों पे आवाज़ आनी चाहिए, आवाज़ आ जाए, तभी ये पूरा जैसे कहते हैं एंटी थेफ्ट अलार्म है, तो तभी काम करता है, वरना अब तक तो नकली लगा हुआ था। हाँ अब ये आप करके देखो, आप खोलना। अच्छा साउंड बंद होगा, ये दरवाज़ा खोलते ही इसके अलार्म बजने लग गया, इंडिकेटर चलने लग गया। अब ये सेंटर लॉक से ही बंद होगा, ये रिमोट से ही बंद हो गया। यानी तीसरा जो हमारा दरवाज़ा था वो तीसरा भी सेट हो चुका। अब बस ड्राइवर के साथ वाला जो फ्रंट का दरवाज़ा, बस वो चेक होने रह गया, और रह गई हमारी डिक्की। अब पहले हम डिक्की चेक करेंगे। अब करेंगे हम डिग्गी चेक। ये चाबी लगा दी ताहिर भाई ने, जैसे चोर आके लगाते हैं। ये लो साउंड कर गई गाड़ी, और ये इंडिकेटर भी चलने लगे, और ये रिमोट से ही बंद होगी, तभी इसका साउंड बंद होगा। ये ऑफ हो गया। तो कुल मिला के हमारी जो डिग्गी थी वो भी सेट हो चुकी है। अब रह गया हमारा फ्रंट का लेफ़्ट वाला दरवाज़ा, बस वही चेक करना रह गया। 10 सेकंड लगते हैं इसको सेट होने में, उसके बाद ही हम दरवाज़े को खोलेंगे, तभी जाके ये काम करेगा। तो 10 सेकंड पहले वेट कर लेते हैं।
ये लगाया उन्होंने, फिर से चाबी लगा दी और खोला, साउंड ऑटोमेटिक आने लग गया। इसका मतलब हमारे चारों दरवाजे और साथ में डिक्की काम करेगी। और ये इन्होंने रिमोट से बंद किया, बंद हो गई। तो कुल मिला के जो सॉल्यूशन था वो सिर्फ इतना सा ही था, लेकिन देखो काम कितना बड़ा दिखाई दे रहा था हमें। और उस्ताद जी जैसे ही आए उन्होंने वो सारा काम इस तरीके से कंप्लीट किया और एक एक चीज़ उन्होंने दिखाई और हमें सेटिस्फाइड भी किया इस चीज़ को लेकर के। ये चीज़ यहाँ है और इसमें किसी सेंसर या किसी और चीज़ का इशू नहीं था, सिर्फ इशू था वायरिंग का। ये दूसरी चाबी का रिमोट काम नहीं कर रहा, ये एक बार तो ये सिर्फ अपनी एक ही चाबी काम कर रही है। देख के कोडिंग करके। अच्छा, तो ये कितनी बार ऑन ऑफ करना पड़ता है इग्निशन को? इग्निशन को अभी देखो कि 4 5 6 7 8 टाइम लेती है 10 सेकंड। शायद कर गया। अच्छा, वो तो पुरानी लगी हुई थी। तो ये कोई लॉजिक होता है या ऐसे ही सेटिंग होती है? ये सेटिंग इसका कोड होता है। अच्छा, कोड होता है। अच्छा, तो इसका मतलब कंपनी ने कोडिंग करके दी ही नहीं होगी इसकी। कोडिंग तो उसकी होगी, हो सकता है हट गई हो। हाँ, ये हो सकता है हट गई हो, काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं किया मैंने। वैसे पहले चालू था सर ये? मैंने तो यूज़ ही नहीं किया, मेरे पास तो यही चाबी है, जब से इसी को यूज़ कर रहा हूँ। अच्छा। कल चाबी नहीं मिल रही थी तो मैंने थैले में से निकाला ये। इसका भी काफी सेकंड वाली चाबी का रिमोट मेरा प्रॉपर्ली काम ही नहीं कर रहा था। प्रॉपर्ली क्या, काम कर ही नहीं रहा था। कल मुझे बाई चांस पहली चाबी नहीं मिल रही थी तो मैंने वो दूसरी चाबी निकाली और उसका देखा रिमोट तो काम ही नहीं कर रहा था। तो इस चक्कर में मैं आगे कहीं निकला ही नहीं और गाड़ी से नहीं गया। कल मैंने ऑटो यूज़ किया और ताहिर भाई आए हुए हैं, मैंने उनको ये चीज़ बताई तो उन्होंने सारी चीज़ें जैसे आपके सामने इग्निशन ऑन ऑफ करके भी देखा, कोडिंग करके भी देखी, लेकिन अभी तक वो सक्सेस नहीं हुआ। तो इन्होंने वापस से नीचे से एक ढक्कन खोला है और उस ढक्कन में वायर को चेक कर रहे हैं कि वायर वो कौन सी कनेक्टर कहाँ पर क्या काम कर रही है। उसके बाद वो दूसरे वाला रिमोट काम करने लगेगा। तो देखते हैं कौन सी वायर निकल कर आती है बाहर। जैसे भैया ने वहाँ चाबी लगा रखी है, यहाँ ये सेंसर दबा रखा है। ये फिर से इन्होंने यहाँ सेंसर दबाया, वहाँ इन्होंने इग्निशन में चाबी लगाई, दोनों मैच करते हुए यहाँ लॉक देखते हैं ये लगता है कि नहीं। लग गया, बट ये पुरानी वाली चाबी से लगा हुआ है। अब हुआ है मतलब दूसरे वाला वायर जो थी इग्निशन में वो भी गलत लगा रखी है। अच्छा, वो भी गलत लगी हुई है, सेल्फ की वायर में लगा रखी है। अच्छा, जबकि लगने चाहिए तो उसमें इग्निशन में। अब हम उसकी कोडिंग देखिए। अब इसकी कोडिंग होगी। फाइनली काम हमारा हो गया और सारे फंक्शन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। कोडिंग तो रिमोट की नहीं हुई, रिमोट में कोई इशू है और वो रिमोट वाला यानी चाबी वाला ही ठीक करेगा। इन्होंने ये सारी चीज़ें कंफर्म कर ली।
और सारी चीज़ें चेक हो गई। बाकी जो हमारा इशू था सायरन का, लॉक का, एंटी थेफ्ट का, वो सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, फाइनल हो चुका है काम अपना। रही बात चार्ज की कि पैसे कितने लगे या उस टेक्नीशियन ने हमसे पैसे लिए कितने। मुझे तो लग रहा था यार वायरिंग बता दिए तो वायरिंग तो भाई ये काफ़ी हद तक काम करेगा और चेंजेस भी हो सकता है शायद इसमें ज़्यादा ही करेगा। बट ऐसा कुछ नहीं था, उसने जो वायरिंग नहीं हुई थी बस उतनी ही वायरिंग उसने कनेक्ट की, उनको जोड़ा, जो चीज़ें कटी हुई थी, एक आध जो तार कटी हुई थी उनको जोड़ दिया और जिनके कनेक्शन नहीं हुए थे उनके कनेक्शन कर दिए। लास्ट में सारा काम फाइनल होने के बाद उसने मुझे सारी चीज़ें चेक कराने के बाद मैंने उससे पूछा कि भैया चार्ज कितना हुआ? तो उन्होंने मुझे बताया सिर्फ 450 रुपये। यार 450 रुपये में इतना काम हो गया जो चीज़ें मुझे पता ही नहीं थी। लाखों की गाड़ी है और लाखों की गाड़ी का अगर काम 450 रुपये में हो जाता है यार, इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है। बस मेरा एक ही काम रह गया कि इस वाले रिमोट की कोडिंग नहीं हो पाई। उन्होंने बताया कि इसकी यहाँ तो कोडिंग नहीं हो पाएगी, जो चाबी बनाते हैं उस चाबी वाले के पास जाना है और उस चाबी वाले के पास जाके बस इतना दिखाना है कि रिमोट काम नहीं कर रहा है। हो सकता है कि कोडिंग इसकी हट गई हो, काफ़ी टाइम से मैंने यूज़ नहीं किया है। और उन्होंने एक शॉप भी बता दी कि फलाने के पास इस शॉप पे जाना और इस बंदे से मिलना, तो वो आपको परफेक्ट काम करके देगा, एकदम प्रोफेशनल वाला। तो चलो बाकी सारा काम तो ख़त्म, ये तो हम करा ही लेंगे। तो कैसी लगी हमारी वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपना प्यार बनाए रखना। तब तक के लिए नमस्कार।